नमस्कार। ये है अडूसा। 4 कप पानी में 8 से 10 पत्ते अडूसा, 1 फीट गिलो, इसको गाँव में गुर्च बोलते हैं, आयुर्वेद में अमृता भी कहते हैं इसको। इसके टुकड़े करके इसको भी डाल दिया। एक काढ़ा बना रहे हैं। आज की जो मौसमी सर्दी जुकाम बुखार खांसी की समस्या हो रही है, अदरक का टुकड़ा थोड़ा सा लेना है आपको। इसको भी आप खलबट्टे में कूट कर बढ़िया बारीक करके इसको भी डाल देना है। कैसी भी खांसी आ रही हो, सर्दी है, जुकाम है, बुखार है, 2 से 3 बार पीजिए, शाम तक खांसी आपकी बिल्कुल गायब। सर्दी जुकाम बुखार छुमंतर घरेलू नुस्खा है। अभी आपने ऐसा वीडियो नहीं देखा होगा, ऐसा घरेलू नुस्खा आपके लिए हमने बनाया। मौसमी खांसी बहुत कष्टदायक होता है। अब इसको आराम से बढ़िया ढंग से इसको पकाना है धीमी आंच में। काली मिर्च भी डालना है इसमें। आप काली मिर्च के बाद अजवाइन भी डालना है। देखिए आधा चम्मच अजवाइन रहेगा। इसको डालकर बढ़िया चम्मच से मिला दीजिए, घुल जाए पूरा। उसके बाद इसमें थोड़ा सा 8-10 दाने काली मिर्च की भी डालना है। काली मिर्च भी औषधि है। देखिए हमने इसमें काली मिर्च भी डाल दिया है थोड़ा सा। सारे औषधि गुण हैं इसमें। थोड़ा इसमें 4-5 लौंग लेना है आपको, उसको भी बढ़िया बारीक कर लीजिए, कूट लीजिए। कैसा भी बच्चे हों, बुजुर्ग हों, माताएं हों, वह सबके लिए 2 से 3 बार काढ़ा पीजिए। सर्दी जुकाम बुखार गायब। घरेलू नुस्खा बहुत बढ़िया औषधि। बढ़िया देखिए भाप बनने लगा है इसमें। इसमें थोड़ा सा आपको तेज पत्ते भी डालने हैं, ये भी औषधि है। तेज पत्ते भी हम डालते हैं। और उसके बाद थोड़ा सा गुड़ अगर हो तो स्वाद, क्योंकि कड़वा ज़्यादा होता है तो थोड़ा हल्का सा गुड़ भी आपको इसमें डालना है। थोड़ा सा टुकड़ा लेके डाल दीजिए गुड़। अब आपका औषधि तैयार, बढ़िया एकदम रंग चेंज हो गया। देखिए कैसा उबाल आने लगा इसमें, धीरे धीरे वाष्प बन रहा है। आधा रह जाए 4 कप पानी, 8 प्रकार के औषधि, और 2 कप रह जाए, इसको आपको छान रख लेना है। हल्का गुनगुना रहे, आपको सेवन करना है दिन भर में 3 से 4 बार। इस तरह के हमने आपको औषधि बनाया है आपके लिए। नए नए वीडियो घरेलू उपचार हेल्थ हमसफ़र के माध्यम से पहुंचाते हैं। आपको वीडियो कैसा लगा हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। कोई आपका सुझाव हो भी दें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने मित्रों को शेयर करें। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ। नमस्कार।